Hi, welcome to मोबाइल रिपेयरिंग ट्यूटोरियल। आज हम सैमसंग गैलेक्सी कोर प्राइम उसका एलसीडी चेंज करेंगे। एलसीडी टच स्क्रीन चेंज करेंगे। देखो, ऐसा लगाना है, पुराना निकाल के। अभी हम पुराना मतलब ये फ्रेम से कैसे निकालेंगे, बहुत कम लगाया है ना, देखेंगे। पहले स्मॉल ब्लेड नहीं तो प्लास्टिक टूल से इसका गम हम बाहर निकालना है। थोड़ा मुश्किल काम है, थोड़ा केयरफुली निकालना है। थोड़ा टाइट गम है। गम रिमूविंग लिक्विड सब यूज़ करके निकाल सकता है, नहीं तो थोड़ा हीट करके निकाल सकता है। देखो, ऐसा निकालेंगे। पहले हम ये इसका ओपनिंग असेंबली वीडियो पहले हम यूट्यूब चैनल में अपलोड किया है। भी इसका नेक्स्ट वीडियो में टच रिप्लेसमेंट वीडियो लगाएंगे। अभी देखो, हम ऑलमोस्ट नीचे का साइड का गम निकाल दिया है। अभी थोड़ा थोड़ा ऊपर तक हम निकालना पड़ेगा। और ये वीडियो का नीचे नहीं तो साइड में बाई मोबाइल रिपेयरिंग ट्यूटोरियल करके रहेगा। उसमें आप क्लिक किया तो आप डायरेक्ट ट्यूटोरियल चैनल में जाएगा। ट्यूटोरियल चैनल में बहुत ट्यूटोरियल वीडियोस है, वो सब आपको देख सकता है फ्री में। और उसमें लाइक बटन है, वो लाइक कर सकता है। और शेयर बटन है, आपको शेयर कर सकता है। और कमेंट कमेंट कर सकता है। अभी देखो, वो दूसरा साइड का गम भी हम निकाल रहे हैं थोड़ा थोड़ा। ये बहुत केयरफुली करने का काम है, नहीं तो डिस्प्ले अटैच सब टूट जाएगा। अभी ऑलमोस्ट हम वो नीचे साइड और दूसरा साइड का गम स्टिकर फ्रेम से निकल रहा है। अभी दूसरा साइड का गम निकलने का है। देखो, ब्लेड से नहीं तो प्लास्टिक टूल। ब्लेड यूज़ कर रहा तो बहुत शार्प कम वाला ब्लेड यूज़ करना, नहीं तो डायरेक्ट सब कट हो जाएगा। स्ट्रॉन्ग डबल सेटअप है। लिक्विड नहीं तो हीट वाटर गन से हीट करके थोड़ा लूज हो जाएगा, थोड़ा इजी गम निकल जाएगा। अभी देखो, हम ऑलमोस्ट वो दूसरा साइड का गम स्टिकर भी बाहर मिल गया है। वो गम स्टिकर हम सीजर से कट किया है। देखो, ऊपर का साइड का गम थोड़ा थोड़ा निकल रहा है। देखो, अभी हम फ्रेम निकाल दिया। डिस्प्ले टच स्क्रीन साथ में मिल गया। अभी हम
देखो ऐसा है फ्रेम, ये डिस्प्ले टच स्क्रीन। अभी टच स्क्रीन हम अलग करना है, डिस्प्ले से अलग करना है। इसके लिए पहले टच स्क्रीन का कनेक्शंस डिस्प्ले स्ट्रिप से निकल रहा है। देखो ये लॉकिंग टाइप ऐसा ओपन कर सकता है। उसके बाद ये खोलना है, ये भी आपको ब्लेड है तो प्लास्टिक टूल यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा लिक्विड डाल दिया तो थोड़ा इजीली लूज में मिल जाएगा। और YouTube चैनल में एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, वो राइट साइड में ऊपर दिखेगा आपको, वो आप क्लिक कर दिया तो आप सब्सक्राइब हो जाएगा। आप सब्सक्राइब होने के बाद ट्यूटोरियल चैनल में नया नया ट्यूटोरियल वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। देखो अभी हम दूसरा साइड से टच निकाल रहे हैं, नीचे साइड का हम निकाल दिया। अभी अनदर साइड, टोटली 3 साइड का गम हमें निकालने के लिए कोशिश कर दिया। अभी देखो वो साइड का थोड़ा गम रिमूविंग लिक्विड ब्लेड में लगा के ऐसा खींचा तो जल्दी मिल जाएगा। अभी ऑलमोस्ट 3 साइड का सेपरेट हो गया है, एक साइड का बाकी है। तो एक साइड हम कोशिश कर रहे हैं निकालने के लिए। देखो वो भी बाहर ऑलमोस्ट मिल गया है। एक बार बाहर मिल गया तो हमको वो नया टच लगा के फिट करेंगे। ये ऊपर साइड में थोड़ा केयरफुली रहना चाहिए, क्यों बोल दिया तो डिस्प्ले का सर्किट और डिस्प्ले का आईसी सब उधर पैक्ड है, और डिस्प्ले का स्ट्रिप, इसके लिए उधर स्लोली केयरफुली देख के काम करना है। देखो अभी हम डिस्प्ले सेपरेट कर दिया है, टच स्क्रीन से डिस्प्ले सेपरेट कर दिया है। एलसीडी अभी हम सेपरेट किया है। अभी देखो हम ये फ्रेम का अंदर लगाएंगे, एलसीडी को हम फ्रेम का अंदर लगाएंगे। पहले हम ऐसा इसको एलसीडी का कनेक्शन में टच का कनेक्शन लगाना है।
उसके बाद फ्रेम का अंदर फिट करना है। फिट करके हम मदरबोर्ड फिक्स करेंगे। फर्स्ट एक बार चेक करना है। कोई भी टच एलसीडी हम लगाने के पहले चेक करना है। क्यों बोल दिया तो मैन्युफैक्चरिंग डिफ़ॉल्ट टच हो सकता है, एलसीडी हो सकता है मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट, और निकालने का टाइम एलसीडी ब्रोकन हुआ रहेगा। तो पहले हम डालने के पहले एक बार चेक कर दिया तो बहुत बहुत अच्छा है। अभी हम चेक कर रहे हैं। देखो बराबर वर्क हो रहा है। अभी हम ये सब पैकिंग कर सकते हैं। अभी इजी है। वो टच स्क्रीन का स्टिकर निकालना है, थोड़ा एलसीडी को सफाई करके ऊपर बिठा के फिर मामूली सेंटर बॉडी का मिडिल पैनल का अंदर बिठा के स्क्रू लगाना है, बस हो गया। ओके, बाय बाय।